हाय गाइस। तो आज हम ट्राई करने वाले हैं यकी साइंस का स्लाइम एक्टिवेटर और इसकी ग्लू। और गाइस ट्विस्ट ये होएगा कि आज हम बिना किसी बोल के बनाएंगे। सबसे पहले हम डालेंगे ग्लू। तो गाइस अभी काफ़ी मेसी लग रहा होगा बट स्लाइम बनने के बाद ही नहीं चिपकेगा। अब हम डालेंगे थोड़ा सा एक्टिवेटर। हम ड्रॉप बाय ड्रॉप एक्टिवेटर डालेंगे और उसे मिक्स करेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा कलर ऐड करेंगे एंड गाइस हमारा रेड स्लाइम बन चुका है। ये काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेच है, ये हल्का सा टाइट हो गया क्योंकि इसमें हमने थोड़ा ज़्यादा एक्टिवेटर डाल दिया था। आप क्वांटिटीज़ का ध्यान रखना, जो भी कहते हो क्वालिटीज़। चलो बाय गाइस।